अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। देखिए आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने ज़मान में रखे, आमीन। तो वीवर्स, आज मैं कढ़ाई में बना रही हूँ करेले और चिकन। तो करेले गोश्त बन रहे हैं आज चिकन के साथ। तो ये तो मैं रेसिपी आपको पहले भी बना के शेयर कर चुकी हूँ आपके साथ। तो मैंने कहा चले मैं बना रही हूँ तो एक दफ़ा और फिर से आप सबके साथ शेयर करूँ। तो बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। तो हस्बैंड जी को मेरे बहुत पसंद हैं करेले गोश्त। तो आज उन्हीं की फरमाइश पे बना रही हूँ मैं करेले गोश्त। तो मेरे ही हाथ का उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बहुत यमी और मज़ेदार बनते हैं। तो आज मैंने कहा मैं आज इसको लोहे की इसमें कढ़ाई में बनाऊंगी। तो ये देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। मैं इनको अब निकाल लूँगी। तो ये देखिए व्यूअर्स, ये मैंने और इसमें डाल दिए हैं फ्राई करने के लिए करेले। तो ये देखिए ये गरम वाली प्लेट मेरे हाथ पे लगी गरम। तो ये देखिए ये इस तरह इसको फ्राई करने हैं इसमें। और इसमें डाल दिए हैं फ्राई करने के लिए, अच्छे से फ्राई हो जाए ये भी इसी तरह। और इसको फुल चूल्हा तेज़ करके इसको फ्राई करना है। तो मैंने चूल्हा फुल किया हुआ है। तो फुल चूल्हे पे ये है कि तेज़ आग पे ये जल्दी फ्राई हो जाते हैं। उसका जो पानी होता है ना इसमें वो भी खुश्क हो जाता है। तो इस तरह मैं इसको फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए व्यूअर्स, ये करेले सारे फ्राई करने के बाद मैंने इसमें 2 अदद प्याज बड़ी इसमें डाली। और इसी ऑयल में जो करेलों का बचा हुआ था इसमें करेले फ्राई करे थे मैंने, इसी ऑयल में मैंने प्याज डाल दिए। इसको फ्राई कर रही हूँ मैं। ये हल्का फ्राई हो जाए तो फिर मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। तो मैं आपको मसाले दिखाती हूँ मसाले में मैंने क्या क्या लिया है। तो ये देखिए, तो माशाल्लाह माशाल्लाह ये देखिए मसाला इतना अच्छा लग रहा है। तो ये लहसुन अदरक है जिसे मैंने कूट लिया है, और ये लहसुन है जिसे मैंने इस तरह चॉप कर लिया है। और हरी मिर्चें हैं 4 से 5 अदद ली हैं मैंने, जिसे मैंने इस तरह काट लिया है, चॉप कर लिया है इसको भी। तो 1 चम्मच मैंने लिया है इसमें पिसी हुई लाल मिर्च, और 1 टीस्पून मैंने आधी टीस्पून हल्दी है। और मैंने लिया है 1 ही चम्मच, इसमें मैंने 1 चम्मच, ये देखिए 1 चम्मच डाला है धनिया। और ये मैंने अभी कूटा है धनिया और ज़ीरा थोड़ा सा, ये कूट लिया है मैंने। तो ये भी मैं इसमें डालूँगी। ये देखिए फ्राई हो जाए तो मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने करेले सारे फ्राई कर लिए हैं इस तरह से। तो ये कुछ मैंने कच्चे थोड़े रखे हैं, तो थोड़े मैंने ज़्यादा फ्राई करे हैं, और ये थोड़े कम मैंने करे हैं, थोड़े हरे रखे हैं। इस तरह करके मैंने इन्हें फ्राई कर लिए हैं। ये मैं इसमें ऐड करती हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, ये मैंने इसमें प्याज भून की, तो इसमें मैंने ये आलू डाल दिए हैं 2 अदद इस तरह स्लाइस में काट के। थोड़े मोटे मोटे हैं ये, ज़्यादा मोटे नहीं हैं। इस तरह इसको फ्राई कर रही हूँ 2 से 3 मिनट तक इसको इस तरह फ्राई कर लें। मैं इसमें चिकन ऐड करूँगी। ये देखिए प्याज भी अच्छे से फ्राई हो गई। इसमें ऐड पानी
फ्राई करूँगी चिकन को, तो इसमें मसाला डालूँगी। चिकन फ्राई हो चुकी है। चिकन फ्राई हो गई है। मैं इसमें मसाला, ये जो मसाला है इसमें डाल दूँगी। इसमें इसको मिक्स कर लूँ और इसमें बहुत थोड़ा सा पानी जाएगा। तो ये देखिए बस, ये मैंने बिल्कुल ही थोड़ा सा पानी डाला है ताकि इसमें आलू गल जाए। और ये एक अदद मैंने ये साबुत मिर्ची डाली है, एक अदद ही रेड वाली। तो ये देखिए बहुत ही मज़ेदार बनते हैं ये आलू के साथ। आलू भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। तो आप भी इसी तरह बनाएं और कमेंट्स करें, लाइक करें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको मेरी रेसिपी ये कैसी लगी है। तो अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिस्क में बहुत बरकत दे, आमीन। माशाल्लाह से देखिए इतना अच्छा इसका कलर है, माशाल्लाह से बहुत ही मज़ेदार बनती है ये सब्ज़ी। तो मैंने अभी इसमें नमक डालना है, वो मैं भूल गई थी, भी याद आई गई। तो मैं इसमें हस्बे जायका, हस्बे ज़रूरत या नमक इसमें मैं इसमें ऐड करूँगी। तो ये देखिए बस, ये नमक है 1 टीस्पून के करीब नमक ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इसमें डाल दिया है। मैं इसको मिक्स कर लूँगी और फिर इसको कवर कर दूँगी। कवर करने के बाद मैंने इसको 2 मिनट तक और पकाना है ताकि ये आलू जो है गल जाए। उसके बाद में इसमें करेले डाल दूँगी जो मैंने फ्राई करके रखे हुए हैं। तो ये देखिए मैंने इसमें नमक मिक्स कर दिया है। करेले गल रहे हैं तो इसमें इसको मिक्स करूँगी अच्छे से। इसको इसमें मिक्स कर लो। इसको कवर करेंगे 1 मिनट और पकेगा ये 1 मिनट के लिए कवर। तो ये देखिए फाइनली लुक, ये आलू और करेले और चिकन तैयार है। तो अब आप लोग बताएंगे कमेंट्स में कि कैसा लग रहा है। ये सर्व किया है मेरे से, अच्छे से बनने तो नहीं होता लेकिन बस कोशिश की फ्लावर बनाने की, खीरे की। तो आप लोग बताइएगा मुझे कमेंट्स करके अच्छा लग रहा है। ये सर्व किया हुआ जो मैंने इस तरह करके सजा के सर्व की खीरे के साथ। तो आप लोग लाइक करें, कमेंट्स करें और मेरी रेसिपी को फॉलो करें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। तो चिकन के साथ बहुत ही मज़ेदार बनते हैं करेले, और इसमें आलू भी डाल के बनाएं, जिसे आलू पसंद है वो आलू ज़रूर डालें चिकन में, बहुत ही मज़ेदार यम्मी बनते हैं। तो ओके व्यूअर्स, मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने आसपास के लोगों का, अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। ओके व्यूअर्स, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।